नमस्कार फ्रेंड, भूपी टेक में आप लोगों का स्वागत है। तो आज का वीडियो है जो मैकबुक एयर के ऊपर है, जो कि हमारा लैपटॉप चलता है और अचानक से क्या होता है कि नो डिस्प्ले हो जाता है। तो नो डिस्प्ले किस कारण से होता है कुछ पता ही नहीं चलता है। लैपटॉप में चार्जर कनेक्टेड है, चार्जर का लाइट भी जल रहा है, पावर स्विच जैसे देते हैं कोई भी हरकत मतलब कोई भी डिस्प्ले हमारा नहीं आ पाता है। तो देखिए डिस्प्ले हम दे भी रहे हैं, मतलब पावर ऑन कर रहे हैं, कीबोर्ड भी सही है, हमारा सब कुछ सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अचानक सा बंद हो गया है। चार्जर को खोल के 2 बार 3 बार 4 बार लगा के देखे हैं, लाइट भी चल रहा है। ग्रीन लाइट जो होता है इंडिकेशन का, वो भी हमारा सही तरीके से ही चल रहा है। जो एज़ यूजुअल पहले चल रहा था हमारा, तो वो भी सही तरीके से ही चल रहा है। लेकिन प्रॉब्लम क्यों आई है कुछ पता नहीं चल रहा है। तो आप यही सोच रहे होंगे प्रॉब्लम किस कारण से आती है फ्रेंड। तो ये प्रॉब्लम किस कारण से आती है, ये वीडियो उसी के ऊपर है। हम आपको बताने वाले हैं ये प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट कैसे करेंगे। तो हम आपको फुल वीडियो दिखाएंगे करके। तो अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर ले, ताकि इस तरह का टेक ट्रबलशूट वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो हम पूरा का पूरा आपको वीडियो दिखाते हैं कैसे ठीक करेंगे और कैसे आपका लैपटॉप मैकबुक ठीक होगा। सबसे वीडियो पे बने रहिए, पूरा वीडियो आप देखिए। मैकबुक का जो स्क्रू होता है वो अलग होता है, देख रहे हैं स्क्रू। तो इसका स्क्रू देखिए मैं अभी ऑलरेडी खोल चुका हूँ। इसके लिए आपको स्क्रू ड्राइवर जो होता है ना, ये लैपटॉप का देखिए स्क्रू ड्राइवर इस तरह होता है। तो इस तरह से स्क्रू ड्राइवर जो होता है इससे खुलने वाला है नहीं ये। इसके लिए अलग सा मैकबुक का एक स्क्रू ड्राइवर मिलता है, बहुत छोटा सा है। तो इससे आपको बहुत स्मूथली ये खुल जाएगा। तो इस तरह का मैकबुक का ये मिलता है, मार्केट में अवेलेबल है। आप अगर मैकबुक का स्क्रू ड्राइवर खोजना चाहें वहाँ से मिल जाएगा, इस तरह का छोटा मिलेगा। तो हमने यहाँ से स्क्रू सारा खोल के एक डब्बे में रखा है। आराम से रखें, क्योंकि खो जाएगा तो फिर ऐसा स्क्रू मिलना बहुत मुश्किल है और बहुत ज़्यादा दाम मिलेगा। अगर ऑनलाइन मिलेगा बहुत ज़्यादा दाम पड़ेगा। तो खोलने का तरीका देखिए, सारा कुछ खोल दिए तो आराम से ही एक इसका कवर जो है आराम से ही खुल जाएगा। इधर से पुश करेंगे पीछे की तरफ से, ये पुश करने से इसमें और कोई लॉक वगैरह नहीं रहता है। ये बस स्मूथली ऊपर से ऐसा करके निकल जाएगा इसका कवर। अब इसमें ज़्यादा कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, क्योंकि मदरबोर्ड है, देख के काम करना है। ये प्रॉब्लम कुछ मतलब ज़्यादा बोर्ड का प्रॉब्लम नहीं है। तो चार्जर अभी मेरे पास रखा हुआ है, चार्जर को खोल के रखे हुए हैं। हम जब लगाएंगे तब लगाएंगे, अभी करना क्या है वो हम देखेंगे। तो इसमें देखिए ये बैटरी आप देख रहे हैं, 1 2 3 4, ये 4 बैटरी लगा हुआ है। इसका कनेक्टर आपको देखना होगा, कनेक्टर हमारा बैटरी का यहाँ पर लगा हुआ है। तो कनेक्टर को हम क्या करेंगे, कनेक्टर को एक बार खोल देंगे। कनेक्टर को खोल दिए, ये बैटरी हमारा देख सकते हैं एक खुल गया है। ये बैटरी सारा हमारा ये कनेक्टर में कनेक्शन किया हुआ था, ये खोल दिए। अब क्या करेंगे, लैपटॉप को थोड़ा उल्टा करेंगे। लैपटॉप को ऐसे करके पावर बटन को कम से कम 20 सेकंड तक ऐसे ऑफ करके रखेंगे। पावर बटन को प्रेस करके रखेंगे। अब क्या करेंगे, इसे छोड़ देंगे यहाँ से। 20 सेकंड हो चुका है हमारा, अब यहाँ से छोड़ देंगे। अब फिर से बैक को उल्टा करेंगे और हमारा बैटरी को फिर से लगाएंगे। सही तरीके से जैसे लगा हुआ था सेम उसी तरीके से ही लगाना। लगा दिए। अब लैपटॉप को हम थोड़ा सा जैसे खुला हुआ था उस हिसाब से ही खोल के रखते हैं, ऐसे खोल के रखते हैं। और अभी क्या करेंगे, चार्जर को कनेक्ट करके देखेंगे। चार्जर लगा दिए हैं। अब देखिए हमारा फ़ैन यहाँ स्पिन होने लगा है, और स्पिन अगर हो रहा है तो चांस है कि हमारा लैपटॉप ऑन हो जाए। देखिए आवाज़ किया हमारा लैपटॉप, और एक एप्पल का साइन भी आ चुका है, आधा कटा हुआ एप्पल का साइन आ चुका है। तो लैपटॉप देखिए हमारा ऑन हो गया। मैं आपको लाइव दिखाया फ्रेंड, ऐसा नहीं है कि मैं आपको कुछ इसमें ऐसा करके कुछ दिखाया कि हमारा लैपटॉप मतलब कैसे करके चालू हो गया। लाइव दिखाया कि बैटरी खोल के फिर चार्जर को लगाया, मतलब हमें अभी पुश भी नहीं करना पड़ा कि आपका लैपटॉप हमारा ऑन हो गया।
तो इसमें क्या है कि ज़्यादा हार्डवेयर इशू नहीं है, कुछ सॉफ्टवेयर का इशू है जिससे करने से ये ठीक हो जाएगा। तो हम इसे क्या करेंगे, सही तरीके से चार्ज में बैठाएंगे, उसके बाद लैपटॉप हमारा सही हो जाएगा। अभी देखिए हमारा लैपटॉप जो है यहाँ पे चार्जिंग शो कर रहा है। पासवर्ड तो पता नहीं है, कस्टमर का लैपटॉप है तो चार्जिंग शो कर रहा है। तो करना क्या होगा यहाँ पे कि चार्जिंग को लगा के रखना होगा कम से कम 1-2 घंटा, उसके बाद ही पता चलेगा। अभी तो पासवर्ड लगा हुआ तो यहाँ पे कुछ वर्क नहीं कर रहा है, वर्क तो करना चाहिए चार्जिंग वाला। कोई बात नहीं, हमारा लैपटॉप ऑन हो चुका है। तो ये प्रॉब्लम थी, मतलब आपका लैपटॉप डेड है पूरा, चार्जिंग लाइट जल रहा है। चार्जिंग जो लाइट जल रहा है यहाँ पे, ये पहले भी जल रहा था और अभी भी जल रहा है, मतलब चालू होने के बाद। तो हमने किया क्या, बैटरी को एक बार खोला, मतलब चार्जर खोलकर बैटरी को खोला, फिर पावर बटन को 20 सेकंड तक प्रेस करके रखा। उसके बाद बैटरी को फिर लगाया और चार्जर को कनेक्ट किया। चार्जर में लाइट जलने लगा, उसके बाद ऑटोमेटिक आपका लैपटॉप चालू हो गया। मैंने कोई प्रेस नहीं किया अभी पावर स्विच। तो हम एक बार चेक करते हैं, इसे चालू रखते हैं और आधा घंटा चालू रखने के बाद फिर से हम इसे चेक करेंगे। तो हमारा लैपटॉप ये चालू हो चुका है फ्रेंड। देखा फ्रेंड, ये बैटरी मतलब कुछ कनेक्शन बैटरी में भी होता है जिसके कारण ये प्रॉब्लम होता है मैकबुक में। और भी कुछ प्रॉब्लम होता है जो हमारा कीबोर्ड से, मतलब कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो मेन कंट्रोलर है वहाँ से हमारा लैपटॉप ये ऑफ़ हो जाने के कारण भी डेड हो जाता है। तो कुछ की होता है, कंट्रोल ऑप्शन कमांड शिफ्ट वगैरह प्रेस करके भी चालू होता है लैपटॉप। तो हमारा लैपटॉप तो देखिए अभी ऑन हो चुका है, मैंने जो बताया। नॉर्मल एक कब होता है बताइए? तो ये होता है आपका जब लैपटॉप आप चलाते रहते हैं और एक दिन अचानक से ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता है, तो उस कंडीशन में आपको ये करना होता है कि बैटरी को खोल के और फिर लगाने से, मतलब जैसे मैं आपको बताया, ये कंडीशन में करने से आपका लैपटॉप ऑन हो जाता है। लैपटॉप हमारा ऑन हो चुका है, तो हम इसे 1-2 घंटा और चेक करेंगे चार्ज में लगा के। तो वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड? अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा ज़रूर और शेयर कीजिएगा वीडियो को। और चैनल पे नए हो, वीडियो नया देख रहे हो तो एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह का वीडियो आपको मिलता रहेगा फ्रेंड। थैंक यू फॉर वॉचिंग।